हाय दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और मैं आपको बताने वाला हूँ CP प्लस CCTV कैमरे के बारे में। और CP प्लस में बहुत पहले आ चुके हैं, पर मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ उसके ऊपर, तो मैं आपको इसके बारे में थोड़ा बताने वाला हूँ। ये मेरे पास है नई सीरीज CP प्लस इंडिगो करके नई सीरीज है ये मेरे पास है कैमरा 1.3 मेगापिक्सल का। और इसमें स्पेशल एक ये दिया क्या है एडिशन है इसमें, आप देखेंगे तो ये नई सीरीज है। ये CP प्लस का डोम कैमरा है। और इसमें खास ये बात है कि इसमें एक बटन दी हुई है आपको ऑल फॉर्मेट्स करके। ये देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा ये CVI, CVBS, HDX, AHD, TVI। तो ये ऑल फॉर्मेट सपोर्टिंग डोम CP प्लस का कैमरा है ये। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये DC और ये वीडियो BNC। और ये जो है स्पेशल, यहाँ पे एक बटन दिए, ये कैप है, इसके ऊपर एक कैप मैं निकाल देता हूँ। ये देखिए, ये फॉर्मेट चेंज करने के लिए यहाँ पे बटन, यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे बीच में आप देखेंगे, यहाँ पे लिखा है प्रेस फॉर 5 सेकंड्स टू चेंज कैमरा स्ट्रीम। तो यहाँ पे अपने को आपका DVR चाहे पुराना हो या नया हो, सिर्फ आपको यहाँ पे वो फॉर्मेट के लिए यहाँ पे बटन आपको प्रेस करनी है 5 सेकंड के लिए, और आपका कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। सपोर्ट कर सकता है आपके पुराने DVR को। बस Like and subscribe my channel. Thanks for watching. Stay tuned. Bye bye.